हेलो गाइज, कैसे हो आप सब। आज हम आपको बताएंगे अपने गांव का पार्क। तो बने रहिए हमारे साथ। हम आ गए हैं पार्क, और ये है पार्क के अंदर पेड़ पौधे लगे हुए हैं। पार्क के चारों तरफ बड़े बड़े पेड़ पौधे हैं यहाँ पे। और ये भागते भागते पीछे से निकू आया है यहाँ पे। काफ़ी मौसम यहाँ पे बहुत ही अच्छा लग रहा है, सुहावना लग रहा है, क्योंकि पेड़ पौधों की वजह से यहाँ पे बहुत अच्छा लग रहा है। ये पेड़ पौधे हरे भरे बहुत अच्छे हैं यहाँ पे। काफ़ी सारे पेड़ पौधे लगाए हुए हैं इसके अंदर, और एक बड़ी सी लाइट भी लगाई हुई है, वो भी अच्छी है। और ये ब्लॉक बहुत अच्छे लगाए हुए हैं इसके चारों तरफ आने जाने के लिए। इनके पास में जो फूल वाले पौधे हैं वो भी अच्छे हैं। और ये एक पौधा है जो टेढ़ा हो गया था, हमने इसको सीधा किया फिर भी नहीं हुआ। और ये जो फूल है बहुत सुंदर था। और ये बीच में जो बनाया हुआ है, यहाँ पे सारे खड़े थे और बातें कर रहे थे। पार्क के बारे में बातें कर रहे थे सारे के सारे, और अपने गांव के बारे में बात कर रहे थे। तो ये बता रहे थे कि ये पार्क बहुत अच्छा है। और फाइनली सभी बातें करते करते यहाँ पे मैंने मौल साहब से पूछा कैसा लगा आपको पार्क। तो हजरत कहने लग गए अच्छा है पार्क। बोला अच्छा ही है पार्क। मैंने कहा चलो ठीक। और बाद में इन्होंने थोड़ी बहुत अपनी पिक्चरें क्लिक करने लग गए। और फिर आ गया हमारा एक फ्रेंड। इसके साथ थोड़ी बातें करने के बाद ये जा रहा था अपने काम से। और ये जो कुर्सी लगी हुई थी, इस कुर्सी पे बैठ के हमने थोड़ा सा आनंद लिया। काफ़ी अच्छी बनी हुई थी कुर्सी। और ये सारे के सारे इन कुर्सियों पर बैठ के आनंद ले रहे थे, गप्पे सप्पे लड़ा रहे थे सभी के सभी। वालेकुम सलाम। और फाइनली हम सब वापस अपने घर की तरफ चल दिए थे पार्क से। और ये महबूब बाइक से स्टंट कर रहा था, और इसने बाइक को हवा में लहरा दिया। और ये है हमारे गांव का गौशाला। और ये अभी सूरज अस्त हो रहा है, और बीच रास्ते में ख़त्म हो गया मेरे को पेट्रोल, तो हम लेके आए इसके लिए पेट्रोल। और ये है हमारे गांव की नेम प्लेट। कैसी लगी आप सबको। तो फाइनली हम आ गए घर।